यह दादी और कबूतर दोनों मिलकर इस ट्रेन की पटरी पर एक आम के पेड़ को लगाते हैं। फिर उसी आम के पेड़ पर पानी को डालते हैं। अब पेड़ बहुत बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे आम लगने लगते हैं। फिर दादी पेड़ से ताजे आम तोड़ती है और आमों को बाजार में बेचने ले जाती है। लेकिन तभी अचानक से उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है और बेचारी कबूतर ट्रेन को रोकने के लिए बहुत कोशिश करती है, लेकिन ट्रेन आम के पेड़ से टकरा जाती है और आम का पेड़ टूटकर बिखर जाता है। फिर बेचारी कबूतर रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।